चलो एक क्विज करते हैं। एक ऐसे देश का नाम बताओ जो कार्बन निगेटिव है। सोच रहे हो लंदन, जर्मनी या ऑस्ट्रेलिया? नहीं, सही जवाब है भूटान। भूटान दुनिया का इकलौता देश है जो कार्बन निगेटिव है और इसकी वजह है 72.3% जंगलों से ढकी हुई जमीन। और इसी नेचुरल एडवांटेज को रिलायंस पावर ने अनंत अंबानी की लीडरशिप में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी में बदल दिया है। 2000 करोड़ का सौर सौदा, 500 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट जो भूटान के इतिहास का सबसे बड़ा विदेशी निवेश है। और बात यहीं खत्म नहीं होती, 170 मेगावाट का हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी प्लान में है। ग्रीन एनर्जी का असली गेम अब साउथ एशिया में सेट हो रहा है और लीड कर रहा है भारत और भूटान की ये भविष्य केंद्रित साझेदारी। आपका क्या मानना है? कमेंट में जरूर बताना।